कैपेसिटर है मेरे पास, जिसकी वैल्यू है ये देखें 0.33 UF और 50 वॉट। ये मैं आपको भी लगा के दिखाऊंगा, दिखना आवाज आएगी। स्पीकर की आवाज लगी है। तो उसमें 4 चैनल है, 4 चैनल में से 2 चैनल चल रहे हैं, कैपेसिटर सही है ये वाले, ये 2 खराब थे। तो ये मैं